नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो BSF हेड कांस्टेबल का जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा आफ्टर रिटर्न, अभी इसका रिजल्ट आया है कि जो यानी जिस भी कैंडिडेट ने फिजिकल क्वालिफाई किया है और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाए हैं, जो भी कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट हुए उनका रिजल्ट आ चुका है। तो आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप जाके वहाँ से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, या डायरेक्ट आप BSF की वेबसाइट पर जाके भी आप वहाँ से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं कि आपका रोल नंबर उसमें है या नहीं है। ठीक है, इसके लगभग जब इसके फॉर्म फिलअप हुए थे 6 लाख कुछ हज़ार फॉर्म फिलअप हुए थे इसके, और जबकि फिजिकल एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद केवल 2 लाख कुछ हज़ार कैंडिडेट को ही पास किया गया, बाकी 4 लाख लगभग कैंडिडेट फेल किए जा चुके हैं। तो आपने यदि आप अभी तक अपना रोल नंबर नहीं किया तो वहाँ जाके आप BSF की वेबसाइट पे जाके, या वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा, आप जाके वहाँ से अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि आपको अपना टाइपिंग टेस्ट कैसे करना है। जब इसकी वैकेंसी आई थी तो उस टाइम मैंने इस पर एक डेडिकेशन वीडियो बनाई थी कि आपको अपना टाइपिंग टेस्ट जो है 3 से 4 महीने में आप अपनी प्रैक्टिस कैसे करें कि आप इसका टाइपिंग टेस्ट पास कर जाएं। तो यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी तो BSF एग्ज़ाम की प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी। और यदि आप चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे, मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लाता रहूँ। और यदि आपने अभी तक यानी आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो आप BSF हेड कांस्टेबल की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, तो आपको BSF एग्ज़ाम की प्लेलिस्ट में आपको कंप्यूटर की सारी क्लासें, क्लरिकल एप्टीट्यूड के जितने भी टॉपिक्स आपके पेपर में पूछे जाने हैं, वो सारे टॉपिक्स मैंने 1 बाय 1 सारे क्लियर किए हैं चैप्टर। उसके बाद एक डाउट क्लास भी उसकी, आप वो भी देख सकते हैं। हिंदी की क्लास है, वो भी आप देख सकते हैं। और इससे रिलेटेड यानी जो भी अपडेट आता रहता है वो मैं आपको बार बार एक वीडियो के माध्यम से अपडेट करता रहता हूँ। तो सारी वीडियो आपको BSF एग्ज़ाम के प्ले लिस्ट में मिल जाएगी, तो आप जाके वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं। और यदि आपने अभी तक BSF हेड कांस्टेबल के और ASI के जो पेपर हैं, यानी जो उसकी PDF है, सब्जेक्ट वाइज PDF भी है, ऑल सब्जेक्ट की एक PDF भी है, यदि वो डाउनलोड नहीं करी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दूंगा, आप जाके वहाँ से वो PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आइए मैं अब आपको बताता हूँ कि आपको जो टाइपिंग टेस्ट देना है वो किस प्रकार देना है, बैक स्पेस वगैरह क्या है, और मैं आपको लाइव टाइपिंग करके भी दिखाऊँगा कि आपको किस तरह से टाइपिंग करनी है, किस तरह से वहाँ एग्ज़ाम सेंटर में आपसे टाइपिंग करवाई जाती है। तो देखिए, सबसे पहले क्या होता है, आपका एग्ज़ाम का प्रोसेस होता है। ठीक है, एग्ज़ाम आप क्वालिफाई हो गए, उसके बाद आपका एडमिट कार्ड आएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। वहाँ पे आपको कंप्यूटर पे बिठाया जाएगा। सबसे पहले तो आपको ये इंश्योर करना है कि जो भी सिस्टम आपको अलॉट किया गया है, उस सिस्टम का जो आपका माउस है एंड कीबोर्ड है, कीबोर्ड के जो भी कीज वगैरह हैं, जो उसके बटन हैं, वो प्रॉपर काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आपको टाइपिंग स्टार्ट होने से पहले ही चेक कर देना है। और यदि आपको लगता है कि जो आपके कीबोर्ड के जो बटन हैं वो ख़राब हैं, या एक आध बटन जो है वो प्रेस करने पे काम नहीं कर रहे हैं, तो आपको तुरंत एग्ज़ाम सेंटर में जो आपका इन्विजिलेटर होगा उससे तुरंत आपको ये चीज़ें बतानी है कि इसका जो कीबोर्ड है वो काम नहीं कर रहा, या इसका माउस वर्किंग नहीं है। वैसे तो माउस का कुछ काम नहीं होता, लेकिन ज़रूरत पड़ सकती है आपको माउस की भी। तो माउस एंड कीबोर्ड आपके सही होने चाहिए। तो आपको ये दोनों चीज़ें चेक करनी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, कोई भी फोर्स हो, यानी कोई भी डिपार्टमेंट हो, चाहे आप BSF हो, चाहे आपका CRPF हो, SSB हो, यानी हेड कांस्टेबल की जहाँ कहीं भी टाइपिंग टेस्ट कराई जाती है। इसके अलावा जो आपका SSC वगैरह होता है, SSC हो गया आपका, बैंक हो गया आपका, और भी डिपार्टमेंट होते हैं जहाँ क्लर्क या लोअर डिवीजन क्लर्क की वैकेंसी आती है, वहाँ टाइपिंग टेस्ट कराई जाती है। तो टाइपिंग टेस्ट कैसे कराया जाता है मैं आपको बताता हूँ, अपना एक्सपीरियंस मैं आपको बताता हूँ टाइपिंग टेस्ट वहाँ कैसे कराते हैं। तो बेसिकली आपको क्या किया था, आपको एक MS वर्ड होता है, माइक्रोसॉफ्ट यानी MS वर्ड, आपका नाम आपने सुना होगा। MS वर्ड में क्या होता है कि आपको पूरा ये पेज ब्लैंक करके दे दिया जाता है, जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ, ऐसे करके ये आपको ऐसा ओपन करके दे दिया जाएगा। ठीक है, और उसके बाद क्या होगा, आपको एक पेज दिया जाएगा फिजिकल, यानी आपको एक हार्ड कॉपी दी जाएगी। उस हार्ड कॉपी में क्या होगा, इसी टाइप के अक्षर वगैरह टाइप होंगे। ठीक है, जैसे ये आप देख सकते हैं, ये स्टोरी है एक, इस टाइप की स्टोरी होगी जिसमें कि आपके जितने भी अल्फ़ाबेट होते हैं, अल्फ़ाबेट, न्यूमेरिक,
कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा, हाइपन, ये सारी चीज़ें उसमें यूज की गई होंगी, ठीक है। और आपको जो टाइम दिया जाता है वो आपको टाइम दिया था 10 मिनट का, 10 मिनट का आपको टाइम दिया था। जो आपके टोटल वर्ड जो होते हैं ये 1000 दिए जाते हैं, 1000 हो गया, 1200 हो गया, इस हिसाब से दिए जाते हैं कि 10 मिनट में आप ये टाइप कर दें, यानी उसकी इसी स्पीड से आप टाइप कर दो। उससे फालतू वर्ड भी होते हैं, जिसकी ज़्यादा स्पीड है वो ज़्यादा टाइप कर देगा, ठीक है। तो ये आपको दिया जाता, ठीक है। हार्ड कॉपी आपको दिया थी, उस हार्ड कॉपी से देख के आपको MS वर्ड में टाइपिंग करनी होती है, ठीक है। अब उसमें एरर कैसे निकलती है, आपने सुना होगा कि 10% जो बैक स्पेस है वो अलाउड नहीं होना चाहिए। तो देखो एरर किसमें कैसे निकलती है, जैसे मान के चलिए यहाँ आप देखिए स्क्रीन पे, ऐसे मुझे कोई चीज़ टाइप करनी है, जैसे मुझे टाइप करना है वॉकिंग, ठीक है, मैंने वॉकिंग यहाँ टाइप किया, ठीक है, ये हो गया वॉकिंग। इसकी स्पेलिंग गलत है एक्चुअली, इसमें क्या कर रखा है मैंने कि जो स्पेलिंग एरर है वो मैंने इसका ऑफ कर रखा है। जैसे ही आप यहाँ कोई भी गलत स्पेलिंग टाइप करेंगे उसके नीचे रेड सी लाइन आ जाती है, ठीक है। इससे आपको पता पड़ जाएगा कि ये वर्ड आपका गलत है। तो जो टाइपिंग होती है, तो टाइपिंग में वो इसी चीज़ से पता कर देते हैं कि आपने कितने वर्ड टाइप किए हैं। जैसे मान के चलिए मैं आपको दिखाता हूँ टाइपिंग कैसे करते हैं, ठीक है। जैसे ये है वंस ए, इस टाइप से आपको टाइपिंग करनी होती है। ठीक है, इस तरह से आपको टाइपिंग करनी होती है। आपको ये करना, आपको इतनी प्रैक्टिस होनी चाहिए आपकी कि आपकी जो नज़रें हैं, आपको केवल पेज पे देखना जो हार्ड कॉपी आपको दी गई है, और आपको एक पेज पे देखना और आपको कंटिन्यू टाइप करते जाना है। बीच बीच में आपको एक बार स्क्रीन पे भी देखना है कि जो आप टाइप कर रहे हो कैप्स वगैरह में तो नहीं है, उसकी स्पेलिंग वगैरह तो एरर नहीं है। तो इस तरह से दोस्तों आपको टाइपिंग करनी होती है। जो टाइम है, आपको टाइम 10 मिनट दिया, 10 मिनट में आपकी टाइपिंग करनी, तो आप 10 मिनट में जितने ही वर्ड टाइप करते हैं, मान के चलिए मैंने इतने वर्ड 10 मिनट में टाइप किए, ठीक है। अब इसको वो कैसे निकालते हैं कि आपने कितने वर्ड पर मिनट टाइप किए, तो इसमें क्या है, इसे डिवाइड वगैरह करके वो निकाल देता हूँ आपकी कितनी एरर है, तो उसके हिसाब से आपकी एरर भी पता चल जाती है। यदि आपकी स्पीड कम है तो देखिए, आपको सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बताता हूँ, आपको क्या करना, आपको एक्यूरेसी पे ध्यान देना है, ठीक है। आपको ध्यान देना किस चीज़ पे, एक्यूरेसी पे, कि आपकी जो एक्यूरेसी है 95% होनी चाहिए, 95% से भी ऊपर है। यदि आपकी एक्यूरेसी सही होगी तो आपकी स्पीड जो है ऑटोमेटिक ज़्यादा आएगी। ज़्यादा आप मिस्टेक करते हैं तो आपकी ना तो स्पीड अच्छी आएगी, ना आपकी एक्यूरेसी स्पीड आएगी, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो को बनाना केवल यही पर्पज़ था कि आपको बताना कि जो आपकी टाइपिंग टेस्ट होती है वो किस तरीके से वहाँ कराई जाती है, बैक स्पेस वगैरह का क्या है, ये सारी चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बता दी। यदि दोस्तों इसके अलावा कोई आपकी और भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका भी रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं तक रखता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।